बात रायपुर की करते हैं, जहां कोरोना को लेकर एक नया आदेश आया है। सर्दी खांसी वाले मरीज को 24 घंटे में ही जांच करानी होगी। कोरोना के बढ़ते मामले के बीच स्वास्थ्य विभाग का यह आदेश है। स्वास्थ्य सचिव ने जिला कलेक्टर को पत्र लिखकर बताया है कि बढ़ते मरीजों और मृत्यु दर पर चिंता जताते हुए लिखा है कि आईएमए के साथ समन्वय बनाकर काम करें। कोरोना को लेकर एक नया आदेश, सर्दी खांसी वाले मरीजों की 24 घंटे में होगी जांच।